आई हेल्थ में ऑनलाइन अपॉइंटमेंट लिया था डॉक्टर आरएल मधी से, और उन्होंने मुझे आई हेल्थ की टीम ने मुझे सुमन शर्मा जी के पास भेजा था। उन्होंने मेरी काफ़ी मदद की थी और मेरे ब्रदर की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी। 22/3/2022 को मैंने यहाँ पे जयपुर हॉस्पिटल में एडमिट करवाया, और उनकी जो सुमन शर्मा जी हैं उन्होंने मुझे काफ़ी हेल्प की थी, और उनकी पूरी टीम ने भी, उनके जो भी साथी है सब ने हमारे देख सुविधाजनक जो भी इनके जो इलाज में बहुत हेल्प की, और काफ़ी 4 दिन बाद में काफ़ी रिलीफ मिला है। मैं सुमन शर्मा जी को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ, और मैं बताना चाहता हूँ कि भविष्य में जो भी मेरे परिवार या रिलेटिव है उनको मैं आई हेल्थ के ऑनलाइन के माध्यम से भी दिखाने का और अपॉइंटमेंट लेने का सुझाव देता हूँ। और मैं पूरी हॉस्पिटल को, टीम को और डॉक्टर साहब को भी मैं सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ।